हर्बल डॉक्टर मोहम्मद अफजल हाजिर खिदमत है। दोस्तों, आज आपके लिए लेके आया हूँ जो लोग सिगरेट पीते हैं और हर वक्त खंकारते रहते हैं कि उनके गले में रेशा भी गिरता है और केरा भी गिरता है, हर वक्त खांसते रहते हैं, उनके लिए बेहतरीन नुस्खा है। दोस्तों, इसमें आप 7 अदद बादाम लेंगे और उसको पीस लेंगे। इसमें 10 ग्राम आपने खसखस मिलानी है। 10 ग्राम खसखस मिलाकर आपने इनको 1.5 कप दूध में डालना है। जब ये उबलते हुए 1 कप रह जाए, इसमें 1 चम्मच देसी घी और 1 चम्मच शहद मिलाकर आपने इसे रख देना है और 12 घंटे के बाद इसे पिएं। इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह चंद दिन इस्तेमाल करने से आपका ये आर्जा ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।